Good morning, students. How are you? Fine. हाँ जी. Today we start subject EVS. Our topic is sounds of animal. ठीक है, हम sounds of animal के बारे में करेंगे. कल भी हमने sounds of animal तक किया था. अब इसको हम और आगे कंटिन्यू करेंगे. ठीक है. यहाँ पे एनिमल्स दिए ना, पेज नंबर 48 पे. तो ये स्नेक है, लायन है, जीब्रा है, ठीक है, हॉर्स है, एलिफेंट है, मंकी है. इनकी साउंड्स अलग अलग होती है, डिफरेंट साउंड होती है. मैंने कल भी बताया था आपको. ठीक है, सबकी साउंड डिफरेंट होती है. जैसे मेरी आवाज़ अलग है, आपकी अलग होगी, आपके मम्मा की अलग होगी. ठीक है, वैसे ही एनिमल्स की साउंड भी अलग होती है. यहाँ पे मैंने कुछ एनिमल्स के नाम लिखे हैं: डॉग, कैट, काउ, स्नेक, लायन एंड मंकी. ठीक है, अब हम इनकी साउंड्स निकालेंगे कि साउंड्स कैसे होती है. देखिए, सबसे पहले डॉगी. सबसे पहले क्या है? द डॉग. ठीक है, डॉग की साउंड क्या होगी? डॉग कैसे करता है? क्या करता है? हाँ जी. डॉगी कैसे करता है? डॉग से भाव भाव. डॉग ऐसे करता है, भाव भाव. ठीक है, नेक्स्ट साउंड है हमारी कैट की. तो आपने कभी कैटी की आवाज निकाली है? नहीं निकाली? तो आज जरूर ट्राई करना. ठीक है, नेक्स्ट साउंड है कैट. तो कैट की साउंड क्या होती है? म्याऊ म्याऊ म्याऊ. यस, ये साउंड है कैट की. कैट कैसे करती है? म्याऊ म्याऊ. यस, कैट म्याऊ म्याऊ करती है. ठीक है, नेक्स्ट साउंड है हमारी, यहाँ पे मैंने लिखा है काउ. हमारी नेक्स्ट साउंड है काउ. तो आपने काउ, आपके घर में काउस भी हैं, बफलोस भी हैं. ठीक है, उनकी साउंड्स कभी देखी है? काउस की अलग होती है, बफलो की अलग साउंड होती है. ठीक है, तो ये देखिए काउ की. अब हम काउ की साउंड कैसे निकालेंगे? आपने कभी देखा है काउ की साउंड? यस, काउ क्या करती है? काउ से मो. ये साउंड काउ की है. नेक्स्ट मैं निकालूंगी साउंड, आप आइडेंटिफाई करो. ठीक है, किसकी साउंड है ये देखिए हमारी नेक्स्ट साउंड है. हाँ जी, ये किसकी साउंड है? आपको ये दिख भी रहा है, ये क्या है? यस, दिस इज स्नेक. स्नेक की साउंड क्या होती है? यस, ये साउंड है स्नेक की. ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है नाम एक एनिमल का, वो है लायन. अब हमने देखना है कि लायन की आवाज कैसी होगी. ठीक है, हमने लायन की साउंड निकालनी है. अब हम लायन की साउंड कैसे निकालेंगे? यस, लायन. लायन से लायन रोर करता है, रोर दहाड़ता है. देखा है ना, फिल्म्स में, मूवीज में आपने देखा है, टीवी पे कार्टून वगैरह आते हैं, तो उसमें कैसे साउंड होती है? यस, ऐसी साउंड होती है. तो आप भी आज लायन बन के ना मम्मा को डराना करके. ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट नाम लिखा है मैंने मंकी का. तो मंकी देखा है कैसे करता है? जंप ट्री टू ट्री. ट्रीज के ऊपर जंप करता है, तो साथ में ना ऐसे करता है मंकी. हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे साउंड है मंकी की. तो मंकी क्या करता है? ऐसे. ठीक है, तो आपने आज इनकी साउंड्स करनी है, इनकी साउंड्स निकालनी है कि ये कैसी आवाज है. सभी की निकाल के देखना, कैटी की, डॉगी की, एलिफेंट की, ठीक है, जीब्रा की. ये फिर से एनिमल्स हैं. ये मैंने जू बनाया, देखो यहाँ पे जू बनाया, यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स हैं. ठीक है, यहाँ पे डॉग, कैट, लायन, जीब्रा, काओ, बफ सब कुछ है, शीप है. ठीक है, तो आपने आज इनकी साउंड्स निकालनी है और करनी है. घर पे ट्राई जरूर करेगा. ठीक है, थैंक यू, बाय बाय, हैव अ नाइस डे.